अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ मॉस्किटो किलर जो है उसका रिव्यू करूँगी। ये इलेक्ट्रिक मॉस्किटो किलर है और एको कंपनी का है। ये मैंने 2500 में बाय किया है। आजकल क्योंकि मच्छरों का मौसम भी है और डेंगू भी बहुत ज़्यादा फिर से फैला हुआ है, तो बहुत केयर की ज़रूरत है। आप लोग भी ज़रूर ये बाय करें और अपने घरों में इस्तेमाल करें और जितनी भी एहतियाती और हिफाजती तदाबीर हैं वो ज़रूर करें। तो मैं भी घर के लिए लेके आई हूँ, तो मैंने सोचा मैं आपके साथ भी इसका रिव्यू करूँ और शेयर करूँ। तो ये जो है ये डिफरेंट कंपनीज़ में ये बनाए जाते हैं, लेकिन मेरे पास इस वक्त ये एको कंपनी है, उसका ये मॉस्किटो इलेक्ट्रिक किलर है। इसकी जो है साइड पे अगर इसके मैं आपको इसका दिखाऊंगी बॉक्स की, तो यहाँ पे मेंशन कि ये मॉस्किटोज़ के लिए, फ्लाइज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसको जो है इसके पास किसी किस्म की नमी या मॉइस्चर जो है वो नहीं लाना, उससे ये डैमेज हो जाता है। यहाँ पे बॉक्स की साइड पे मेंशन है कि इसकी क्या केयर है और इसको जो है वो यूज़ करते हुए किन चीज़ों का ख्याल रखना है। और इसको जो है ये अगर आप घर से बाहर जाते हैं तो ये आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि इसे स्विच ऑफ कर दें और इसको नमी से और मॉइस्चर से जो है बचा के रखना है। नमी या मॉइस्चर एक ही चीज़ है, उससे बचा के रखना है। और ये मतलब वो हो सकता है शॉर्ट सर्किट हो सकता है इसका। तो इसके अलावा ये जो है इंसेक्ट्स को, मॉस्किटोज़ को जो है मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये ऑफिस में और घरों में और इसके अलावा हॉस्पिटल्स में, होटल्स में, हॉस्टल्स में इजीली आप यूज़ कर सकते हैं केयर के साथ। और यहाँ पे जो है इन्होंने मेंशन किया कि इसके जो गैसोलीन और पेट्रोलियम है, इस तरह की चीज़ें जो कि फ्लेम पकड़ती हैं, उनसे दूर रखना है और क्योंकि फिर आग लगने का ख़तरा होता है। और जब इसको आप अटैच करेंगे तो इसकी जो बेस है अंदर, इसमें 2 LED बल्ब्स हैं और उस पर जब मच्छर वगैरह जो है नेट के ऊपर हो जाएंगे, चिपक जाएंगे मरने के बाद, तो उसे साफ़ करते रहना है। यहाँ पे ये 2 वाट, 4 वाट और 6 वाट में है। मेरे पास 2 वाट है जिसका इनपुट जो है 220 to 240 वाट है और आउटपुट जो 1400 है। और इसमें ये मेंशन है कि इसमें 2 बल्ब्स हैं, ये ऊपर लिखा भी हुआ है LED बल्ब्स हैं। तो ये कि इसमें जब मच्छर आएंगे और वो जब मरेंगे तो उस बेस को जो है अच्छे तरीके से साफ़ करना है। यहाँ पे भी इसकी केयर लिखी हुई है कि इसकी जो इलेक्ट्रिक नेट है उसको टच नहीं करना। आप जब ऑन कर देंगे तो उसको टच नहीं करना। और चलिए अभी मैं इसको जो है एक दफ़ा आपको ना ओपन करके भी दिखा देती हूँ, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे आप अनबॉक्सिंग के बाद देख सकते हैं कि इसमें ये नेट है और नेट के अंदर जो है 2 LED बल्ब्स है और सिंपल सा ये है। इसको यूज़ करना भी बहुत आसान है। इसके साइड पे एक रेड बटन लगा हुआ है जिससे आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं और इसके साथ जो है ये वायर दी हुई है जिसको ये स्विच बोर्ड में अटैच करके इसे ऑन कर लेंगे, ये वाली। और ये आप देख सकते हैं और ये बल्ब्स हैं इसमें 2। ऊपर जो है ये हैंग करने के लिए एक चेन के साथ आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं इजीली, स्पेशली बच्चों वाले घरों में जो है इसको बच्चों की पहुंच से दूर रखने के लिए इसे आप किसी भी वॉल हैंगर के साथ अटैच कर सकते हैं या कील वगैरह के साथ जो है वो लगा के तो इसको वॉल के साथ ऊपर अटैच कर सकते हैं, तो हैंग कर सकते हैं। इसके लिए जो चेन है इसके साथ अवेलेबल है। और आई होप आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।